ਗੁਰਮੁਖ ਅਤੇ ਮਨਮੁਖ। ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਅਨੇਕ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹੈ, ਪਰ ਇਸ ਨੂੰ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦਾ ਕੇਵਲ ਇੱਕੋ ਤਰੀਕਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਨੇ ਜਿਤਨਾ ਵੀ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਮਝਣਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਸ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਕੁਝ ਹੋ ਸਕੇ ਉਸ ਵਿੱਚ ਵਾਧਾ ਕਰਨਾ। ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਸਾਰਾ ਗਿਆਨ, ਸਾਰੀ ਨੌਲੇਜ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਤੇ ਕਾਇਮ ਹੈ ਤੇ ਇਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵਧਿਆ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਨੁੱਖ ਗਿਆਨ ਦਾ ਚਾਹਵਾਨ ਹੈ, ਉਹ ਜਿਸ ਕਿਸਮ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹਵੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਸੰਬੰਧੀ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਅੱਗੇ ਕੀਤੀ ਪੜਚੋਲ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਸਮਝੇਗਾ, ਫਿਰ ਜਾਚੇਗਾ ਤੇ ਫਿਰ ਹਾਸਲ ਕਰੇਗਾ। ਰਾਗ ਵਿਦਿਆ ਨੂੰ ਸਿੱਖਣ ਵਾਲਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਰਾਗੀ ਜਾਂ ਰਾਗ ਸੰਬੰਧੀ ਲਿਖੀ ਹੋਈ ਕਿਤਾਬ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਲਵੇ। ਜੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤਾਂ ਉਹ ਰਾਗ ਵਿਦਿਆ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਰਾਗੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਵਿਅਕਤੀ ਆਤਮ ਗਿਆਨ ਦਾ ਅਭਿਆਸੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਰਨ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦਾ, ਗੁਰੂ ਦੇ ਬਚਨ ਸੁਣਦਾ, ਸਮਝਦਾ, ਤੋਲਦਾ, ਜਾਚਦਾ ਤੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਬਚਨਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਅਮਲ ਕਰਕੇ ਆਤਮ ਗਿਆਨੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ। ਜੇਕਰ ਕੋਈ ਰਾਗ ਸਿੱਖਣ ਦਾ ਚਾਹਵਾਨ ਰਾਗੀ ਪਾਸੋਂ ਰਾਗ ਸਿੱਖਣ ਦੀ ਇੱਛਾ ਤਾਂ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰੇ, ਪਰ ਜਦੋਂ ਰਾਗੀ ਉਸ ਨੂੰ ਦੱਸੇ ਕਿ ਰਾਗ ਦੀਆਂ ਕੁੱਲ 7 ਸੁਰਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਉਹ ਰਾਗੀ ਦੇ ਬਚਨ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਹੀ ਨਾ ਕਰੇ ਤੇ ਆਖੇ 7 ਸੁਰਾਂ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, 7 ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਜਾਂ ਰਾਗੀ ਦੀ ਹਰੇਕ ਗੱਲ ਤੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰੇ ਤਾਂ ਉਹ ਰਾਗ ਵਿਦਿਆ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਜੇ ਕਰੇਗਾ ਵੀ ਤੇ ਸਿਰ ਖਪਾਈ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਦੇਰ ਨਾਲ। ਗਿਆਨ ਭਾਵੇਂ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਵੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਜਿਸ ਪਾਸ ਜਾਓ ਉਸ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਉੱਤੇ ਪਹਿਲੋਂ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਨਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਦੀ ਇਹ ਮੁੱਢਲੀ ਤੇ ਨਾ ਤੋੜੇ ਜਾ ਸਕਣ ਵਾਲੀ ਇੱਕ ਸ਼ਰਤ ਹੈ। ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਪ੍ਰਕਾਰ ਦਾ ਕੋਈ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਦਾ ਪੰਧੀ ਗੁਰਮੁਖ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਵਿੱਚ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਰੱਖਦਾ ਹੋਇਆ ਗੁਰੂ ਦੀ ਮਦਦ ਅਤੇ ਕਿਰਪਾਲਤਾ ਨਾਲ ਇੱਕ ਦਿਨ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਉਸਦੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ੰਕੇ, ਸਾਰੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਤੇ ਸਾਰੇ ਭਰਮ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਤੇ ਮਨਮੁਖ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਫਰਕ ਇਹੋ ਹੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰਮੁਖ ਆਪਣੇ ਸ਼ੰਕਿਆਂ ਨੂੰ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖਦਾ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਕਹਿਣ ਅਨੁਸਾਰ ਅਮਲ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਨਮੁਖ ਵਿੱਚ ਇਹ ਜਿਗਰਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸ਼ੰਕਿਆਂ ਜਾਂ ਭਰਮਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਸਮੇਂ ਵਾਸਤੇ ਸਾਂਭ ਕੇ ਰੱਖੇ ਤੇ ਗੁਰੂ ਦੀ ਸਿੱਖਿਆ ਤੇ ਤੁਰ ਸਕਦਾ ਹੋਵੇ। ਗੁਰਮੁਖ ਉਹ ਨਹੀਂ ਜਿਸ ਦੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਸ਼ੰਕੇ ਜਾਂ ਭਰਮ ਪੈਦਾ ਹੀ ਨਾ ਹੋਣ। ਇਹ ਤਾਂ ਸਗੋਂ ਇਨਸਾਨੀ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹੈ। ਪਰ ਗੁਰਮੁਖ ਬੰਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਉਡੀਕ ਕਰਨ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਭਾਵ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਬੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਸ਼ੰਕਿਆਂ ਨੂੰ ਨੋਟ ਕਰਕੇ ਰੱਖਦਾ ਪਰ ਕਰਦਾ ਉਹ ਕੁਝ ਹੈ ਜੋ ਗੁਰੂ ਦੱਸੇ ਅਤੇ ਪੂਰਨ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਨਾਲ ਕਰਦਾ। ਇਸ ਖਾਸੀਅਤ ਦੇ ਸਦਕਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹ ਆਪਣੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ੰਕੇ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਭਰਮ ਦੂਰ ਹੋਏ ਵੇਖਦਾ। ਮਨਮੁੱਖ ਵਿੱਚ ਉਡੀਕਣ ਦਾ ਮਾਦਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਭਾਵ ਮਨਮੁੱਖ ਵਿੱਚ ਸਹਿਨਸ਼ੀਲਤਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਉਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਮੇਰੇ ਭਰਮ ਜਾਂ ਸ਼ੰਕੇ ਨਿਵਿਰਤ ਹੋਣ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਗੁਰੂ ਦੀ ਗੱਲ ਤੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਾਂਗਾ। ਉਸਦਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਸੈਂਟੀਫਿਕ ਤਰੀਕਾ ਨਹੀਂ। ਰਾਗ ਸਿੱਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੁੱਲ 7 ਸੁਰਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਘੱਟ ਜਾਂ ਵੱਧ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ? ਜੇ ਕੋਈ ਚੇਲਾ ਆਪਣੇ ਉਸਤਾਦ ਦੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਇਹ ਗੱਲ ਮੰਨ ਲਵੇ ਕਿ ਰਾਗ ਦੀਆਂ 7 ਸੁਰਾਂ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਕਿਸੇ ਦਿਨ ਉਹ ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਤੇ ਪਹੁੰਚ ਜਾਏਗਾ
ਜਦੋਂ ਉਹ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਲਵੇਗਾ ਕਿ ਸੱਚਮੁੱਚ ਰਾਗ ਦੀਆਂ 7 ਸੁਰਾਂ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀਆਂ। ਪਰ ਰਾਗ ਸਿੱਖਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਾ ਸਕਦਾ ਹੈ? ਮਨੁੱਖ ਦਾ ਗਿਆਨ ਹਾਸਲ ਕਰਨ ਸੰਬੰਧੀ ਸਾਰਾ ਵਤੀਰਾ, ਸਾਰਾ ਐਟੀਚਿਊਡ ਗਲਤ ਤੇ ਅਨਸੈਂਟੀਫਿਕ, ਗੈਰ ਵਿਗਿਆਨਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਵਿਸ਼ਵਾਸਹੀਨ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਦੀ ਭਟਕਣਾ ਮਗਰੋਂ ਵੀ ਕੁਝ ਹਾਸਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਰੇ ਦਾ ਕੋਰਾ ਹੀ ਰਹਿੰਦਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਇਸ ਦੇ ਉਲਟ ਆਤਮ ਸਾਇੰਸ ਸੰਬੰਧੀ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਕੀਤੇ ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨੀ ਤਜਰਬੇ ਦਾ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਰਾਹੀਂ ਫਾਇਦਾ ਉਠਾਉਂਦਾ ਅਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਸਦੀਆਂ ਦੀ ਘਾਲਣਾ ਤੋਂ ਪੈਦਾ ਹੋਏ ਨਤੀਜਿਆਂ ਨੂੰ ਗੁਰੂ ਦੇ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਕਰਕੇ ਥੋੜੇ ਅਰਸੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸਮਝ ਲੈਂਦਾ। ਇਸ ਲਈ ਗੁਰਮੁਖ ਦਾ ਸਮਾਂ ਅਜਾਈ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਉਸਦਾ ਹਰ ਮਿੰਟ ਸਫਲ ਹੁੰਦਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਬੜਾ ਸਿਆਣਾ ਹੁੰਦਾ, ਉਹ ਸਮੁੰਦਰ ਤਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿਸੇ ਚੰਗੇ ਮਲਾਹ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਆਪ ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਦਾ ਚੰਗਾ ਜਾਣੂ ਹੋਵੇ, ਭਾਵ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਐਕਸਪਰਟ ਇਨ ਦੀ ਆਰਟ ਆਫ ਨੈਵੀਗੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਹਰ ਹੋਵੇ, ਉਸਦਾ ਆਸਰਾ ਲੈਣਾ ਆਪਣੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਜਾਂ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦਾ। ਉਸਦੀ ਇਸ ਸਿਆਣਪ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿੱਥੇ ਮਨਮੁੱਖ ਗੋਤੇ ਖਾਂਦਾ, ਭੰਵਰ ਵਿੱਚ ਫਸਦਾ, ਡੁੱਬਦਾ, ਉੱਥੇ ਗੁਰਮੁਖ ਸਮੁੰਦਰ ਦੀ ਸੈਰ ਕਰਦਾ ਹਵਾਵਾਂ, ਝੱਖੜਾਂ, ਤੂਫਾਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਮਿੱਤਰ ਗੁਰਦੇਵ ਦੀ ਸਹਾਇਤਾ ਨਾਲ ਚੀਰਦਾ ਹੋਇਆ ਆਪਣੇ ਸਫ਼ਰ ਨੂੰ ਅਡੋਲ ਤੈਅ ਕਰ ਲੈਂਦਾ। ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਨੇ ਆਖਿਆ ਨਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਅਲਿਪਤ ਰਹੇ ਸੰਸਾਰੇ, ਗੁਰ ਕੈ ਤਕੀਏ ਨਾਮ ਆਧਾਰੇ। ਭਾਣਾ ਸਿੱਖਾਂ ਵਿੱਚ ਆਮ ਕਰਕੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਭਾਣਾ ਦੇ ਬਹੁਤ ਗਲਤ ਅਰਥ ਕੱਢੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਆਮ ਸਿੱਖ ਸਮਝਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ, ਤਕਲੀਫਾਂ, ਦੁਰਘਟਨਾਵਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਉੱਤੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਕਾਬੂ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜਾਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਸਮਝ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਸਭ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਨਾਮ ਤੇ ਮੜੀਆਂ ਜਾਣ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੁਕਮ ਜਾਂ ਭਾਣਾ ਆਖਿਆ ਜਾਵੇ। ਭਾਣੇ ਦੇ ਐਸੇ ਅਰਥਾਂ ਅਨੁਸਾਰ ਇਨਸਾਨ ਦੀਆਂ ਸਭ ਨਾਕਾਮਯਾਬੀਆਂ, ਸਭ ਦੁੱਖਾਂ, ਸਭ ਤਕਲੀਫਾਂ, ਬਿਮਾਰੀਆਂ, ਲੜਾਈਆਂ, ਝਗੜੇ, ਥੋੜਾਂ, ਘਾਟਾਂ, ਚਿੰਤਾਵਾਂ, ਸੋਗ ਆਦਿ ਇਨਸਾਨੀ ਤਜਰਬੇ ਦੇ ਮਾੜੇ ਪਾਸੇ ਦਾ ਕਾਰਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੁੰਦਾ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਮਝਣਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਨਾ ਸਮਝਣਾ ਤੇ ਉਸਦੇ ਸੁਭਾਅ ਤੋਂ ਵੀ ਬੜਾ ਬੇਖਬਰ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਸੁਭਾਅ ਸੰਬੰਧੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣ ਗੁਣ ਕਰੇ, ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ, ਸ੍ਰੀ ਜਪਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਪੌੜੀ 6ਵੀਂ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਸੁਖਮਣੀ ਸਾਹਿਬ ਵਿੱਚ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਟੂਟੀ ਗਾਂਢਣਹਾਰ ਗੋਪਾਲ, ਸਰਬ ਜੀਆਂ ਆਪੇ ਪ੍ਰਤਪਾਲ, ਸਗਲ ਕੀ ਚਿੰਤਾ ਜਿਸ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿਸ ਤੇ ਬਿਰਥਾ ਕੋਈ ਨਾਹੀਂ। ਅਥਵਾ ਮਨਸਾ ਪੂਰਨ ਸ਼ਰਣਾ ਜੋਗ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਆਪ ਭਲਾ ਕਰਤੂਤ ਅਤ ਨੀਕੀ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਸੂਹੀ ਰਾਗ ਵਿੱਚ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਕੌੜਾ ਬੋਲਣਾ ਜਾਣੈ ਪੂਰਨ ਭਗਵਾਨੈ, ਔਗਣ ਕੋ ਨਾ ਚਿਤਾਰੇ। ਫਿਰ ਤੇ ਸਵਾਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਗੁਣਾਂ ਜਾਂ ਸਿਫਤਾਂ ਵਾਲਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਆਪਣੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਤਕਲੀਫਾਂ, ਦੁੱਖ ਜਾਂ ਤਸੀਹੇ ਦੇ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਚਿੰਤਾ, ਫਿਕਰ, ਥੋੜ ਜਾਂ ਬਿਮਾਰੀ ਵਿੱਚ ਫਸਾ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਜੇ ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤਾਂ ਉਹ ਬੜਾ ਨਿਰਦਈ ਹੋਵੇਗਾ। ਆਓ ਜ਼ਰਾ ਇਸ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਦੀਰਘ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟੀ ਨਾਲ ਵਿਚਾਰਨ ਦਾ ਯਤਨ ਕਰੀਏ। ਫਰਜ਼ ਕਰੋ ਕਿ ਇੱਕ ਪਿਤਾ ਦੇ 3 ਪੁੱਤਰ ਨੇ। ਪਿਤਾ ਲੱਖਾਂ ਪਤੀ ਹੈ,
अपना सारा कुछ अपने पुत्रां नूं इको जिहा देना चाहुंदा है। फर्ज करो कि अपने पुत्रां नूं एक एक लख रुपया दे के आखदा है, पुत्रो जाओ इस रुपये नाल तुसी अपने आप नूं जिन्ना सुखी करना चाहो कर लो, ते नाल ही यह भी आखदा है जे तुहानूं लोड़ होवे तां तुसी मेरा जां मेरे समझदार मित्रां दा सलाह मशवरा भी लै सकते हो भई इस रुपये नूं किवें वरत के तुसी वध तों वध सुखी बन सकते हो। हुण इन्हां तिन्नां पुत्रां विच्चों दो पुत्र इहो जिहा ख्याल रखदे ने कि असी सुख माण सकदे हां जे पिता दे दित्ते इस रुपये नूं अपनी अकल ते मर्जी नाल वरत सकीए। जे पैसा पिता जां पिता दे मित्रां दी सलाह नाल ही वरतना है तां फिर साडी आजादी की होएगी। पर एक पुत्र दा ख्याल यह है कि मेरा तजर्बा क्योंकि मेरे पिता जी जां उन्हां दे समझदार मित्रां नालों बहुत घट है, इसलिए क्यों ना पिता ते उस दे मित्रां दे लंबे ते पुराने तजर्बे तों लाभ उठाया जाए। क्यों ना पिता दे दित्ते हुए रुपए नूं उस दी सलाह नाल वरत्या जावे। जदों पिता नूं अपने पुत्रां दे इन्हां ख्यालां दा पता लगदा है तां उह बड़ा गंभीर सियाणा ते पुत्रां दा शुभ चिंतक होण करके पुत्रां नूं बुला के कहिंदा है कि मैं रुपया तुहानूं सुखी बनाउण दे ख्याल नाल दे रहा, भावें तुसीं अपनी मर्जी नाल वरत के सुखी बनो भावें मेरी सलाह लैके सुखी होवो, मैनू तां तुहाडे सुखी वसन विच ही खुशी है। पिता दी इह गल सुण के दो पुत्तर तां पिता दे दित्ते रुपए नूं अपनी मर्जी नाल वरतदे ने ते इक पुत्तर पिता दी मर्जी ते सलाह नाल। अपनी मर्जी नाल वरतन वाले पुत्रां विच्चों इक पुत्तर तां रुपए नूं जुए विच लाटरियां विच व्यर्थ गवा के कुछ समय बाद बिल्कुल गरीब हो जाता है। दूसरा पुत्र पिता दे रुपए नाल अयाशी शुरू करदा है ते अयाशी राही सुखी होने का यतन करदा है। शराबखोरी ते विचार कुछ समय मगरों उसकी सेहत ते पैसे नूं बर्बाद कर देंदे ने ते मुथाजी की हालत विच हस्पतालां विच रुलना शुरू कर देंदा है। तीजा पुत्र रुपए नूं पिता की मर्जी अनुसार वरतदा है, एक छोटा जिहा व्यापार करदा है जिस दी आमदन इन्नी हो जाए कि जिस नाल ओ अपना ते अपने बाल बच्चों का सोहना निर्वाह कर सके। छोटा व्यापार करन विच उसनों काफी समा मिल जांदा है जिस करके ओ पवित्र ते चंगे जीवन नूं बनाउण वालियां किताबां पढ़दा है, अपने पिता दी ते उस दे मित्रां दी संगत करदा है, उन्हां दे तजर्बियां नूं विचारदा है ते जीवन नूं उच्चे असूलां मुताबक टालदा है। अपनी ते अपने परिवार दी सेहत ते विद्या दा ख्याल रखदा है, दिन रात चिंता फिकर तों आजाद ते सुखी जीवन बतीत करदा है। वेखो पिता ने ते तिन्नां पुत्रां नूं इक्को जिहा रुपया दित्ता सी ते इस लई दित्ता सी वी सुखी बनन। तिन्नां पुत्रां ने उस रुपए नूं आपो अपनी समझ अनुसार वरत्या। एक ने पिता की राय लैनी चंगी जानी ते दूजिया ने अपनी अकल वरतनी। अपनी अकल नाल रुपया वरतन वाले सुखी ना बन सके। पिता की राय लैण वाला दूजे दोवां नालों वध सुखी रहा। जिहड़े आप सुखी ना बन सके कि वह अपने सुखी ना बन सकण की जिम्मेवारी पिता ते सुट सकते ने। कि वह पिता नूं इस गल का जिम्मेवार ठहरा सकते हैं कि पिता ने सानू सुखी नहीं बनाया। जे एक दे निरतन ते दूसरे की शरीरक अरोगता का पिता जिम्मेवार हो सकता है। जे असी बदोबदी ऐसे पिता नूं पुत्रां की असफलता का दोषी करार दईए तां की यह गल आखनी चंगी होवेगी।
बस चंगी तरह सोचिया पता लगेगा कि वाहिगुरु ने अपने अतुट भंडार अखुट खजाने विचों अपने बच्चियां अपने पुत्रां नूं सुखी बनाउण वास्ते युगां युगांतरां तों इंसान दे हवाले कीते होए ने। वाहिगुरु दी सदा ही यह इच्छा है कि उसदे पुत्र सुखी रहन, पर इंसान सदा ही अपने मन दे मगर लग के वाहिगुरु अते पिता ते उसदे मित्रां संतां महात्मावां गुरमुखां अथवा गुरुआं दी राय नूं रद्द करके वाहिगुरु दीआं दातां नूं नाजायज़ तौर ते वरतदा ते बजाए सुखी होण दे अपने आप नूं दुखी ते चिंतावान बना लैंदा। इंसान दीआं सारीआं तकलीफां दा कारण डूंघी विचार कीतिआं इंसान दी बेसमझी ते अज्ञानता ही नजर आवेगी। गुरु दे घर विच मन मुख ते गुर मुख दा वड़ा फर्क ही यह दसिया गया कि मन मुख अपने मन दे मगर लग के सुखी होना चाहता है, पर अंत विच निराश ते दुखी हुंदा है, अते गुरमुख अपने जीवन नूं गुरु दे तजर्बे की रोशनी विच बतीत करके सदा चढ़दियां कलां विच ते सुखी रहिंदा है। गुरु जी ने समझाया, सतगुर ते जो मूह फेरै मथे तिनकाले अणदिन दुख कमावदे नित जोहे जम जाले, अथवा गुरमुख अलिप्त रह संसारै गुर कै तकिए नाम आधारे। परमेश्वर की इच्छा विच खेडन लई जां उस ते चलन लई बहुत अध्यात्मिक तैयारी की लोड़ है। इस रजा दे अरशी महलां विच विचरण लई पक्की ते दृढ़ आत्मिक विश्वास की बड़ी ज्यादा जरूरत है। परमात्मा इच्छा की उच्ची अवस्था विच ओहा गुरमुख खेड सकदा है जिस नूं रब दे सुभाव का पूरा पूरा ज्ञान होवे ते उस ज्ञान विच उसका पूरा निश्चा होवे। इस खेड खेडण वाले नूं यह जानना जरूरी है कि पहली गल परमेश्वर उस उत्ते प्रसन्न है, दूसरा परमेश्वर उसके अंग संग है, तीसरा परमेश्वर उसका हमदर्द अते शुभ चिंतक है, चौथा वाहिगुरु उसकी अरदास प्रवान करता है, जो वह चाहता है उसकी इच्छा पूरी करता है, पंजवा उसनू भले बुरे की इनी समझ नहीं जिनी वाहिगुरु नू है, यह विश्वास उसके हिरदे विच टिकिया हुंदा है, छेवां उसका असली भला इस गल विच है कि जो परमेश्वर नू चंगा लगता है वही काम करे, ते सतवां परमेश्वर नू वह गल चंगी लग ही नहीं सकती जेड़ी उस वास्ते लाभवंदी जां चंगी ना होवे। हुण गुरमुख दी इस रब्बी इच्छा विच खेडण दी अवस्था हौली हौली आउंदी है। इस वास्ते हर गुरमुख नूं अपने आप ही अपने आप नूं इस अवस्था का पात्र नहीं समझ लेना चाहिदा। जदों वह असल अवस्था विच इस अवस्था दे योग हो जाएगा ना तो उसनूं अपने आप ही अपने अंदरों ही इस गल की समझ आ जाएगी। उच्च रब्बी अवस्था की प्राप्ति ते इसनूं दृढ़ रखण दे लई जरूरी अध्यात्मिक तैयारी की लोड़ है। अते कई बेसमझ मित्र तां स्वै धोखे दा अंधकार दा जीवन बतीत करदे ते दूजिआं नूं वी हनेरे वल धकदे वेखे गए ने। बहुत सारे सिख जदों किसे दुर्घटना विच फस जाण ते उस विचों बाहर निकलण दा कोई रस्ता ना लभे तां उस लाचारी ते मजबूरी दी हालत नूं भाणा समझदे ते आखदे ने अच्छा जिवें रब दा भाणा जां अच्छा हे वाहिगुरु जिवें तेरी इच्छा। असल विच ए अवस्था रब्बी इच्छा ना हो के लाचारी जां मजबूरी दी अवस्था हुंदी है। इस तों उल्ट रब्बी इच्छा तां बहुत उत्तम अवस्था हुंदी है जिस विच गुरमुख अपनी
ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਮਿਸ਼ਨ ਦੀ ਭਲਾਈ ਲਈ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਉੱਚੇ ਅਧਿਆਤਮਿਕ ਸਿਧਾਂਤ ਨੂੰ ਸਿੱਧ ਕਰਨ ਲਈ ਆਪਣੀ ਖੁਸ਼ੀ ਤੇ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਨਾਲ ਆਪਣੇ ਕਰਤਾਰ ਦੇ ਭਰੋਸੇ ਵਿੱਚ ਪ੍ਰਸੰਨ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖੇਡ ਖੇਡ ਰਿਹਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਲਾਚਾਰੀ ਜਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਬਿਲਕੁਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਜਿੱਥੇ ਮਜਬੂਰੀ, ਲਾਚਾਰੀ ਜਾਂ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਸਵਾਲ ਹੋਵੇ, ਉਸ ਨੂੰ ਰੱਬੀ ਇੱਛਾ ਜਾਂ ਦੂਸਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣਾ ਕਿਹਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ। ਸਿੱਖ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚ ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਵਿੱਚ ਵਿਚਰਨ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਦੀਆਂ ਅਨੇਕਾਂ ਉਦਾਹਰਨਾਂ ਮਿਲਦੀਆਂ ਨੇ। ਹਰੇਕ ਉਦਾਹਰਣ ਵਿੱਚ ਨਿਡਰਤਾ, ਸਥਿਰਤਾ, ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ, ਉੱਚ ਕੋਟੀ ਦਾ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਪ੍ਰਤੱਖ ਦਿਸਦਾ। ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ, ਲਾਚਾਰੀ ਦਾ, ਮੱਝਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਦਾ ਕੋਈ ਚਿੰਨ੍ਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਅਜਿਹੀ ਹਾਲਤ ਹੀ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਤੇ ਉਸ ਦਾ ਬੰਦਾ ਦੋਵੇਂ ਕਿਸੇ ਡੂੰਘੀ ਆਤਮਿਕ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਸਿੱਧ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁਣ। ਇਸ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਆਸਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਉਦੋਂ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਜਦੋਂ ਗੁਰਮੁਖ ਨੂੰ ਉਸਦੇ ਯੋਗ ਵੇਖਦਾ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤੱਤੀ ਤਵੀ ਤੇ ਬਲਦੀ ਰੇਤ ਉਦੋਂ ਲਿਆਂਦੀ ਗਈ ਜਦੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਜੀ ਆਤਮਿਕ ਤੌਰ ਤੇ ਉਸ ਇਮਤਿਹਾਨ ਵਿੱਚੋਂ ਲੰਘਣ ਦੇ ਅਤੇ ਇਸ ਆਖਣ ਦੇ ਯੋਗ ਸਮਝੇ ਗਏ, ਤੇਰਾ ਕੀਆ ਮਿੱਠਾ ਲੱਗੈ, ਹਰ ਨਾਮ ਪਦਾਰਥ ਨਾਨਕ ਮੰਗੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਆਂ ਮੀਰ ਭਾਵੇਂ ਚੰਗੀ ਉੱਚੀ ਆਤਮਿਕ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਮਾਲਕ ਸਨ, ਪਰ ਭਾਣੇ ਦੀ ਅਵਸਥਾ ਤੋਂ ਹਾਲਾਂ ਨੀਵੇਂ ਸਨ। ਇਸ ਲਈ ਗੁਰਮੁਖ ਨੂੰ ਅਸਹਿ ਤਸੀਹੇ ਦੀ ਹਾਲਤ ਵਿੱਚ ਵੇਖ ਕੇ ਰੱਬੀ ਪਿਆਰ ਅਤੇ ਸ਼ੋਕ ਤੇ ਇਨਸਾਨੀ ਅਤਿਆਚਾਰ ਉੱਤੇ ਨਫ਼ਰਤ ਕਰਨ ਲੱਗੇ। ਪਰ ਕਿਉਂਕਿ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਸਾਰੀ ਖੇਡ ਅਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਮੰਡਲਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਗੁਰਮੁਖ ਤੇ ਉਸ ਕਰਤਾਰ ਦੀ ਸਾਂਝੀ ਵਿਉਂਤ ਤੇ ਗੁਰਮੁਖ ਦੀ ਅਸਲੀ ਭਲਾਈ ਨੂੰ ਮੁੱਖ ਰੱਖਦਿਆਂ ਰਚੀ ਗਈ ਸੀ, ਇਸ ਲਈ ਗੁਰਮੁਖ ਮੁਸਕਰਾਉਂਦਾ ਸੀ। ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਮੀਆਂ ਮੀਰ ਅਤੇ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਆਤਮਿਕ ਤਜਰਬਾ ਕਰਕੇ ਦੱਸਦਾ ਸੀ, ਜਿਸ ਨੇ ਸਾਬਤ ਕਰਨਾ ਸੀ ਕਿ ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੇ ਚਰਣਾਂ ਵਿੱਚ ਜੁੜੀ ਸੁਰਤ, ਦ੍ਰਿਸ਼ਟਮਾਨ ਅਤੇ ਆਕਾਰ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੀਆਂ ਸਭ ਖਿੱਚਾਂ, ਸਭ ਚੋਭਾਂ, ਸਭ ਸਖਤੀਆਂ ਤੋਂ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋ ਕੇ ਨਿਰੰਕਾਰ ਵਾਂਗ ਅਲੇਪ ਅਤੇ ਅਡੋਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਐਸੀ ਸੁਰਤੀ ਵਾਲੇ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਇਸ ਜਗਤ ਦੇ ਆਕਾਰ ਦੇ ਮੰਡਲ ਵਿੱਚ ਖੇਡਣ ਵਾਲੀ ਮੌਤ ਦੀ ਹਸਤੀ ਨੂੰ ਤਸਲੀਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਉਹ ਤਾਂ ਮੌਤ ਦੀ ਹੱਦ ਜਾਂ ਦਾਇਰੇ ਤੋਂ ਕਰਤਾਰ ਵਾਂਗ ਸਦਾ ਲਈ ਉੱਚੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਚੇਤੇ ਰਹੇ, ਸ੍ਰੀ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜਦੋਂ ਮੁਸਲਮਾਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੇ ਇਹ ਸ਼ਰਤ ਰੱਖੀ ਕਿ ਜਾਂ ਤਾਂ ਉਹ ਗਊ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਰ ਦੇਵੇ ਜਾਂ ਫਿਰ ਉਸ ਨੂੰ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ, ਤਾਂ ਸ੍ਰੀ ਨਾਮਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਕਤਲ ਹੋ ਕੇ ਮੌਤ ਨੂੰ ਜਿੱਤਣ ਵਾਲੇ ਉੱਚੇ ਆਤਮਿਕ ਤਜਰਬੇ ਨਾਲੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਲ ਮਰੀ ਹੋਈ ਗਾਂ ਨੂੰ ਸੁਰਜੀਤ ਕਰਨ ਦਾ ਆਤਮਿਕ ਤਜਰਬਾ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਉਣਾ ਪਸੰਦ ਕੀਤਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਭਗਤ ਨਾਮਦੇਵ ਹਾਲਾਂ ਉਸ ਵੇਲੇ ਉਸ ਭਾਣੇ ਦੀ ਉੱਚ ਅਵਸਥਾ ਦੇ ਯੋਗ ਨਹੀਂ ਸਨ, ਇਸ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਮਜਬੂਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਸਗੋਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਭਗਤ ਵਛਲ ਜਾਂ ਭਗਤ ਰੱਖਿਅਕ ਸੁਭਾਅ ਨੂੰ ਸਿੱਧ ਕਰਕੇ ਵਿਖਾਇਆ ਗਿਆ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਖੁਦ ਵੀ ਆਪਣੇ ਜੀਵਨ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰ ਸੁਲੀ ਖਾਨ ਦੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਤੇ ਚੜ੍ਹਾਈ ਵੇਲੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੇ ਭਗਤ ਰੱਖਿਅਕ ਸੁਭਾਅ ਜਾਂ ਅਸੂਲ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਇਸ ਆਤਮਿਕ ਤਜਰਬੇ ਦਾ ਆਪ ਨੇ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿੱਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ, ਸੁਲਹੀ ਤੇ ਨਾਰਾਇਣ ਰਾਖ, ਸੁਲਹੀ ਕਾ ਹਾਥ ਕਹੀਂ ਨਾ ਪਹੁੰਚੇ, ਸੁਲਹੀ ਹੋਏ ਮੂਆ ਨਾ ਪਾਕ। ਰਹਾਓ ਕਾੜ ਕੁਠਾਰ ਖਸਮ ਸਿਰ ਕਾਟਿਆ,
खिनमै होए गया है खाक। मंदा चितवत चितवत पचया, जिन रचया तिन दीना ताक। पुत्र मीत तन किछु न रहोस, छोड़ गया सब पाई साक। कौ नानक तिस प्रभ बलिहारी, जिन जन का कीनो पूर्ण वाक। इस तरह हजरत ईसा मसीह अपने जीवन विच बाबा अटल जी वांग मरे हुए लोगों नू वाहिगुरु की शक्ति नाल जिंदा करते रहे, पर उस वेले वो पाणे की उच्ची अवस्था विच नहीं सन विचरते, सगों वाहिगुरु की भगत रक्षक ते बिरध पालक शक्ति नू वरतदे सन। पर जदों अखीर आत्मिक तजर्बियां दे कमाल जां पाणे की अवस्था दे दिखाण दा समां आया, तां दोवां गुरमुखां ने वाहिगुरु की सहायता नाल मौत की वादी विचों अडोल निकल के सिद्ध कर दिता कि जगत जीवन करतार नाल एक होए बंदियां दे लई मौत की घटना कोई अर्थ नहीं रखती। हरी दे जन मौत तो उत्ते हरी दा रूप हो जांदे ने, जे चाहन तां मोया नू जीवा सकदे ने, जे चाहन तां आप मौत की घटना विचों अडोल अते निरपै होके लंघ सकते हैं। आम गुरसिख जे अपने आप नूं पाणे की अवस्था के योग ना समझन तां उन्हां नूं निराश जां उतावले नहीं होना चाहिए। पाणे की अवस्था उस गुरमुख ते आउंदी है जिस की आत्मिक कमाई पूर्णता ते पहुंच जावे। जिवें एम ए की डिग्री दुनियावी कालजां विच भी आखरी जमात के विद्यार्थियों नूं मिलती है, उवें पाणे की अवस्था की डिग्री उन्हां आत्मिक विद्यार्थियों नूं मिलती है जिन्हां की आत्मिक जां रूहानी सारी विद्या खत्म हो चुकी होवे। चौथी पंजवीं जमात के मुंडियां नूं एम ए की पढ़ाई की जे समझ ना आवे अते उन्हां दा दिल जे एम ए दीआं किताबां वेख के घबरावे तां इस विच हैरानी की कोई गल नहीं हुंदी। समा आउण ते एम ए दीआं पुस्तकां नूं समझण दे ओह आपे योग हो जाणगे। इसे तरह निरइच्छत हो जाणा ते पाणे दी अवस्था दा पात्र बनना भी इंसानी जीवन विच आत्मिक तजर्बे दी आखरी टीसी है। जो गुरसिख पाणे दी अवस्था विच इस करके कि श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच इस दी बड़ी उपमा लिखी है बदोबदी खेडना चाहेगा, उसनू उसे तरह की निराशा होगी जिमें कोई छोटा जा विद्यार्थी एम ए दीआं किताबां नू किते हाथ विच फड़ के चाहे कि उसनू एम ए दा विद्यार्थी आख्या जाए ते एम ए दी डिग्री मिले। पाणे दी अवस्था श्री गुरु नानक देव दी तालीम अनुसार आखरी अवस्था है जिस विच उदों खेडिया जांदा है जदों गुरमुख पहलियां सब अवस्थावां विच खेड लवे ते उन्हां नूं पाणे दी अवस्थावां नालों फिक्कियां ते घटिया प्रतीत कर चुका होवे। पाणे दी अवस्था अरदास अते रिद्धि सिद्धि अवधि अवस्था तों उत्ते है जिस विच आपा ते आपे दी सारी खेड पुराणी ते फिक्की प्रतीत होण लग पैंदी है। गुरु जी आखदे ने से भगत से तत् ज्ञानी जिनका वह हुक्म मनाए। पाणे दे अखरी अर्थ ने भावना जां पसंद आउणा। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच सिख नूं वाहिगुरु जां सतगुरु दे पाणे विच रहण दी हिदायत है, जिस दा भाव है कि सिख अपने जीवन नूं इस तरह बतीत करे जिमें वाहिगुरु जां सतगुरु नूं भावे जां पसंद आवे। आपां पहलों ये विचारां कर चुके हां कि वाहिगुरु नूं हमेशा इहा ही भावदा है ते पसंद आउंदा कि इंसान खुशी ते सुखी रवे। आओ हुण वेखीए कि सतगुरु नूं सिख संबंधी की पाउंदा जां पसंद आउंदा। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच जिथे वाहिगुरु दे सुभाअ दे इस बारे विच इशारे कीते गए ने उथे सतगुरु दे सुभाअ दे बारे विच भी इस तरह लिखिया गया है।
सतगुर सिख की करै प्रतपाल, सेवक कौ गुर सदा दयाल। सिख की गुर दुर्मत मल हिरै, गुर बचनी हर नाम उचरै। सतगुर सिख के बंधन काटै, गुर का सिख विकार ते हटै। सतगुर सिख कौ नाम तन दे, गुर का सिख वड पागी हे। सतगुर सिख का हालत पलत सवारै, नानक सतगुर सिख कौ जी नाल संहारै। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच वाहिगुरु ते सतगुरु दी सिखां संबंधी जां इंसानां संबंधी इको ही इच्छा दसी है, ते ओ ए है कि वाहिगुरु सब जीवां नूं सुखी वेखणा चाहुंदा है, ते सतगुरु उन्हां जीवां नूं सारे पासयां तों सुखी वेखणा चाहुंदा है जो उस दे तजर्बे जां मशवरे तों लाभ उठाउण लई उस कोल आउण दी खेचल करन। वाहिगुरु दे अरूप होण करके उस दे सुभा जां पाणे नूं समझना हर जीव वास्ते संभव नहीं, पर सतगुरु जिहड़ा अस्थूल मंडलां विच ते इंसानी बोली विच इंसान नूं सुखी बनने दे तरीके दसदा है, उस रहनुमाई तों फायदा ना उठाउणा इस जीव दा अपना कसूर ते मंदे भाग ने। सतगुरु दे पाणे विच आउण दा अर्थ ए है कि सिख दा जीवन ऐसा होवे जो सतगुरु नूं पावे जां पसंद आवे। सिख दी असल भलाई इस गल विच है जिस विच सतगुरु नूं सिख दी भलाई दिसे। हुण सवाल पैदा हुंदा है कि सिख किस किस्म दा जीवन बतीत करे जिस करके ओ सतगुरु नूं डाढा पावे जां पसंद आवे। भाव सिख नूं इह समझ आ जाए कि सतगुरु सिख दे पासों किस तरह दे जीवन दी आस रखदे ने। इस सवाल दा जवाब श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विच श्री गुरु रामदास जी ने इस तरह दिता है, गुर सतगुर का जो सिख अखाए सो पलके उठ हर नाम त्यावै, उद्दम करे पलके प्रभाती इशनान करे अमृत सर नावै। उपदेश गुरु हर हर जप जापै, सब किल विख पाप दोख लह जावै। फिर चढ़े दिवस गुरबाणी गावै, बहिंदिया उठदिया हर नाम त्यावै। जो सास गिरास त्याए मेरा हर हर, सो गुरसिख गुरु मन पावै। जिसनों दयाल होवै मेरा स्वामी, तिस गुरसिख गुर उपदेश सुनावै। जन नानक धूड़ मंगै तिस गुरसिख की, जो आप जपै अवरह नाम जपावै। गुरु के इस वाक अनुसार सतगुरु उस सिख ते डाढे खुश हुंदे ने जो वाहिगुरु नूं स्वास स्वास याद रखे, वाहिगुरु दा नाम आप जपे ते दूजियां तों जपावे। ऐसे गुरसिख दा जीवन गुरु नूं बहुत चंगा लगदा है जां पसंद आउंदा है, अते ऐसा गुरसिख सतगुरु दे भाणे विच जीवन बतीत करदा है। इसलिए गुरु के सिखां नूं सतगुरु दे भाणे विच खेडण दी जिहड़ी कुंजी जां जिहड़ा भेत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विचों मिलदा है, ओ है स्वास स्वास वाहिगुरु नूं याद करना ते दूसरियां तों उस दी याद करवाउणी। इस भेद नूं समझण वाला सिख वाहिगुरु दे सहारे इंसानी जीवन दी इस बिखड़ी तों बिखड़ी घटना विचों वी अडोल ते खिड़े मत्थे लंघ के आप परम सुखी हो सकदा है ते संसार नूं परम सुखी बनण दा रस्ता दस सकदा है। गुर कै भाणै जो चलै दुख ना पावै कोई, श्री गुरु अमरदास जी। अथवा सतगुर कै भाणै जो चलै तिस वड्याई वड्डी होए, जां आनंद खसम कै भाणै जीओ। सुस्ती अते काली आत्मिक मार्ग दे पांधी नूं
ਉੱਪਰ ਲਿਖੇ ਦੋਹਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦਾ ਖਾਸ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਦੋਵੇਂ ਵੈਰੀ ਆਤਮਿਕ ਮਾਰਗ ਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਅਨੇਕਾਂ ਪੰਧੀਆਂ ਦੇ ਰਸਤੇ ਵਿੱਚ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਰੋੜੇ ਅਟਕਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਆਤਮਿਕ ਸਫ਼ਰ ਕਰਨਾ ਅਸੰਭਵ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਦੇ ਹਰ ਪੰਧੀ ਨੂੰ ਇਸ ਲਈ ਆਪਣੇ ਸਫ਼ਰ ਦੇ ਵੱਡੇ ਵੈਰੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਾਲ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਹੋਰ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਨਾਲੋਂ ਆਤਮਾ ਦਾ ਗਿਆਨ, ਆਤਮਾ ਦਾ ਇਲਮ ਵੱਧ ਔਖਾ ਹੈ। ਹੋਰ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਦੇ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਦੇ ਯਤਨ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਨ ਆਪਣੇ ਤੋਂ ਵੱਖਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਕਿਸੇ ਪਾਸੇ ਦੀ ਖੋਜ ਪੜਤਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਪਰ ਆਤਮ ਸਾਇੰਸ ਵਿੱਚ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਆਪਣੇ ਆਪੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਤਹਿ ਵਿੱਚ ਲੁਕੀ ਹੋਈ ਮਹਾਨ ਸ਼ਕਤੀ ਦੀ ਖੋਜ ਪੜਤਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਆਤਮ ਸਾਇੰਸ ਵਿੱਚ ਖੋਜ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਅਤੇ ਜਿਸ ਦੀ ਖੋਜ ਉਹ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਦੋ ਵੱਖ ਵੱਖ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਸਗੋਂ ਇੱਕੋ ਹੀ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਤਮਿਕ ਗਿਆਨ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਹੋਰ ਸਭ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਗਿਆਨ ਨਾਲੋਂ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ। ਚੰਗਾ ਡਾਕਟਰ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਚੰਗਾ ਗਵੱਈਆ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਜਾਂ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਕਾਮਯਾਬ ਵਪਾਰੀ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਸਧਾਰਨ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ 20-25 ਸਾਲ ਖਰਚ ਕਰਨੇ ਪੈਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦਿਨ ਰਾਤ ਪੜ੍ਹਾਈ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ। ਜੇ 20-25 ਸਾਲ ਦਿਨ ਰਾਤ ਦੀ ਪੜ੍ਹਾਈ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਮਾਹਰ ਡਾਕਟਰ ਜਾਂ ਗਵੱਈਆ ਬਣਨ ਵਾਸਤੇ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਆਤਮ ਸਾਇੰਸ ਵਿੱਚ ਮਹਾਨ ਬਣਨ ਲਈ ਤਾਂ ਇਸ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਮਿਹਨਤ ਤੇ ਵੱਧ ਸਮੇਂ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਦੀਆਂ ਪਹਿਲੀਆਂ ਹਾਲਤਾਂ ਵੇਲੇ ਸਾਨੂੰ ਸੁਸਤੀ ਵਰਗੇ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਦੁਸ਼ਮਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ। ਆਤਮਿਕ ਖੋਜ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰਭਾਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪੇ ਦੀ ਖੋਜ ਵਿਚਾਰ ਕੀਤੀ ਦਾ ਹੈ। ਰਾਤ ਦਾ ਜਾਂ ਪ੍ਰਭਾਤ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਤਮਿਕ ਖੋਜ ਲਈ ਇਸ ਕਰਕੇ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਵੇਲੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਸਭ ਜੀਵ ਜੰਤ ਸੌਂ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਦੁਨੀਆਂ ਦਾ ਸ਼ੋਰ ਜਾਂ ਰੌਲਾ ਬੰਦ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਤਮਿਕ ਖੋਜ ਲਈ ਇਕਾਂਤ ਤੇ ਖਾਮੋਸ਼ੀ ਦਾ ਆਉਣਾ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਇਸ ਲਈ ਆਤਮਿਕ ਖੋਜ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਜਾਂ ਪ੍ਰਭਾਤ ਵੇਲੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਆਤਮਿਕ ਖੋਜ ਲਈ ਜ਼ਰੂਰੀ ਰੱਖਿਆ ਹੈ। ਅੱਧੀ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਜਾਂ ਪ੍ਰਭਾਤ ਵੇਲੇ ਜਾਗਣਾ, ਇਸ਼ਨਾਨ ਕਰਨਾ, ਸਿਮਰਨ ਦੁਆਰਾ ਆਪਣੇ ਅੰਦਰਲੀ ਅਨੰਤ ਸ਼ਕਤੀ ਨਾਲ ਜੁੜਨਾ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਅੰਤਰੀਵ ਭਾਵਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਅੰਤਰ ਆਤਮਾ ਵਿਖੇ ਸੱਚ ਪ੍ਰਤੀਤ ਕਰਨ ਦੇ ਤਜਰਬੇ ਕਰਨਾ, ਪਹਿਲੀਆਂ ਅਵਸਥਾਵਾਂ ਦੇ ਜਾਂ ਇਸ ਮਾਰਗ ਦੇ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਪੰਧੀਆਂ ਲਈ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਪੈਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਸ ਨਹੀਂ, ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਉੱਤੇ ਚੱਲਣ ਵਾਲੇ ਨਵੇਂ ਨਵੇਂ ਪੰਧੀ ਨੂੰ ਦੁਨਿਆਵੀ ਖਿੱਚਾਂ ਉਸ ਦੇ ਹਰ ਉੱਦਮ ਵਿੱਚ ਔਕੜਾਂ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਉਸਦਾ ਮਨ ਉਸ ਨੂੰ ਕਈ ਵਾਰ ਆਖਦਾ, ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਬੜਾ ਕਠਿਨ ਹੈ, ਉਸ ਉੱਤੇ ਤੁਰ ਕੇ ਕਿਸੇ ਉੱਚੇ ਮੰਜ਼ਿਲ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣਾ ਭਾਈ ਤੇਰੇ ਵਰਗੇ ਬੰਦੇ ਲਈ ਅਸੰਭਵ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਹੋਰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਆਰਾਮ ਨਾਲ ਸੁੱਤੀ ਪਈ ਹੈ ਤਾਂ ਤੈਨੂੰ ਜਾਗਣ ਦੀ ਕੀ ਲੋੜ ਹੈ? ਕਿ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਭਲਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ? ਕੀ ਤੂੰ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆਂ ਨਾਲੋਂ ਵੱਖਰਾ? ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਆਰਾਮ ਨੂੰ ਤਿਆਗ ਕੇ ਇੱਕ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਖੋਜ ਵਿੱਚ ਪੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਜਿਸ ਦੇ ਸਿੱਟੇ ਦਾ ਜਾਂ ਨਤੀਜੇ ਦਾ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਕੋਈ ਪੱਕਾ ਭਰੋਸਾ ਨਹੀਂ, ਅਜੇ ਬੜੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪਈ ਹੈ, ਕਾਲੀ ਕਾਦੀ ਹੈ, ਪਿਛਲੀ ਉਮਰ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਭਜਨ ਸਿਮਰਨ ਕਰ ਲਵਾਂਗੇ। ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹੋਰ ਕਈ ਹੁਜਤਾਂ ਤੇ ਦਲੀਲਾਂ ਮਨ ਪੈਦਾ ਕਰ ਕਰਕੇ ਨਵੇਂ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਨੂੰ ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਤੇ ਚੱਲਣ ਤੋਂ ਰੋਕਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਪਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਲਗਨ ਪੱਕੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਇੰਦਰੀਆਂ ਦੀ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਆਰਜ਼ੀ ਸੁੱਖ ਸੰਤੁਸ਼ਟ ਨਾ ਕਰ ਸਕਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸੇ ਸਦੀਵੀ ਜੀਵਨ ਦੀ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਅਵਿਨਾਸ਼ੀ ਸੁੱਖ ਦੀ ਪ੍ਰਬਲ ਇੱਛਾ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਫਿਰ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂ ਪੀਰ ਦੇ ਹੁਕਮ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵਾਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ
ते वाहिगुरु दा आसरा लैके गुरबाणी दी रोशनी विच आत्म मार्ग दीआं पहलीआं पौड़ीआं चढ़ जांदे ने। ऐसे मित्र सुस्ती नूं अपना वड्डा दुश्मन समझदे ने ते इस दी हरेक चाल तों बच के गुरु दे आत्म मार्ग दीआं गुरु दे आसरे पहलीआं अवस्थावां लंघ जांदे ने। जेड़े सुभागे मित्र सुस्ती वर्गे जबरदस्त शत्रु दे सूखम हमलियां तो बच के आत्म मार्ग उत्ते तुरन लग पैंदे ने, उन्हां दा मन उन्हां लई एक नवी मुश्किल खड़ी कर देंदा है। ते वो नवी मुश्किल है काली। जदों विद्यार्थी सुस्ती तो बच के सवेरे जागण ते नाम सिमरण विच लगदा है तां उसदा मन थोड़ी देर मगरों ही उसनों धोखा देण लई इह आखणा शुरू कर देंदा है, हुण ते तू बहुत पाठ कर दे, बाणी बहुत याद हो गई है, गुरबाणी नूं चंगी तरह समझण लग पे, रोज राती भी उठना है, भजन सिमरन भी करना है, पर तैनू ते वाहिगुरु दे दर्शन ही नहीं होए, तेरे अंदर ते कुछ शक्ति नहीं पैदा हुई, तेरी अरदास कई बार पूरी नहीं हुंदी, तेरे अंदर काम क्रोध लोभ मोह हंकार अजे भी उसे तरह बैठे ने, तेरियां ख्वाहिशां उसे तरह कायम ने, तैनू अजे भी मौत दा भय बहुत तंग करदा है, दस फिर तेरी आत्म मार्ग उत्ते कीती मेहनत जां कालना ने तैनू की लाभ दिता, तू अपने सुख आराम भी छड़े, अपनियां इंद्रियां नू भी मन मानी मौज ना करन दिती, पर बनिया की फायदा की होया, वाहिगुरु अजे भी तेरे तो बहुत दूर है, मौत दा डर अजे भी कायम है, ये पासा बड़ा औखा है, इस उत्ते तेरी मेहनत करन वाले तेरे वर्गे लोकां नू ना कुछ पिछों प्राप्त होया ते ना ही अगे नू कदे आस रखनी चाहीदी। जदों मन इस तरह दियां आत्म मार्ग दे पंधी दा दिल ढाउण वालियां गल्लां करे तां सच्चे गुरसिख मन दे इस फरेब जां जाल विच भी नहीं फसदे। उन्हां नूं पता हुंदा है कि आत्म मार्ग एक दो साल दा सफर नहीं, इह सफर तां जे किते उम्र भर विच वी सफलता नाल तय हो जावे तां शुकर वाली गल है। गुरु का सिख जाणदा है कि भावें आत्म मार्ग दी अखीरली मंजिल है, पर उह जिन्ना वी इस मार्ग उत्ते तुर रिहा उन्ना अगे नालों सौखा हुंदा जांदा है। जेकर रात नूं जाके गुरबाणी पढ़दा है ते सिमरन करदा है तां उसनूं अगे नालों वध रस शांति ते खेड़ा मिल रहे ने। भावें बर्फ तां पहाड़ दी चोटी ते पहुंच के ही हासिल हो सकती है, पर जिहड़ा पहाड़ वल जां पहाड़ दी चोटी ते पहुंचण दे इरादे नाल पहाड़ उत्ते चढ़न लग पवे उसनूं पहाड़ दी ठंडी हवा ते ठंडक नाल नाल ही मिलन लग पैंदियां ने। इसे तरह भावें वाहिगुरु जी की प्राप्ति ते उस दी अपेदता आत्म मार्ग की आखिरी मंजिल है, पर इस मार्ग ते तुरन वाले नूं शांति प्रेम निरपैता अडोलता तन ते मन की अरोगता हर पासे सत्कार ते इज्जत अते इरादियां विच सफलता ਇਹ ਤੇ ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਹਿੱਸਿਆਂ ਵਿੱਚ ਮਿਲਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਗੁਰੂ ਕਾ ਸਿੱਖ ਬਾਣੀ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਵਿੱਚ ਜੀਵਨ ਬਤੀਤ ਕਰੇ ਅਤੇ ਨਾਮ ਜਪੇ ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਉਸਦਾ ਹਲਤ ਪਲਤ ਸੌਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਿਉਂ ਤਿਉਂ ਹਰ ਪਾਸਿਓਂ ਉਹ ਸੁਖੀ ਹੁੰਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਤਮ ਮਾਰਗ ਦੇ ਮੁਸਾਫਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਇਸ ਮਾਰਗ ਦੇ ਦੋ ਵੱਡੇ ਦੁਸ਼ਮਣਾਂ ਦੀਆਂ ਖਤਰਨਾਕ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਜਾਣੂ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ੁਰੂ ਤੋਂ ਹੀ ਸੁਸਤੀ ਤੇ ਕਾਹਲੀ ਦੇ ਹਮਲਿਆਂ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦਾ ਪੂਰਾ ਵੱਲ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਕੇ ਸਿੱਖ ਨੂੰ ਐਸਾ ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਸਹਾਇਤਾ ਬਖਸ਼ਦੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਜੀ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਨੇ ਸਗਲ ਸਿਆਣ ਪਛਾੜ ਘਰ ਸੇਵਾ ਸੇਵਕ ਸਾਜ ਹੋ ਸਾਵਧਾਨ ਆਪਣੇ ਗੁਰਸਿਓ ਆਸਾ ਮਨਸਾ ਪੂਰਨ ਹੋਵੇ
पावह सगल निधान गुरस्यों। अथवा हर सेवो खिन खिन तिल मूल न करियो, जित अस्थिर जुग जुग होवो। जां फिर प्रभ मिलबे की लालसा, तांते आलस कहां करोरी। अथवा उद्यम करो वड भागियो, सिमरो हर हर राय, नानक जिस सिमरत सब सुख होवै, दुख दर्द प्रम जाए। अथवा उद्यम करेंद्या जियो तू, कमावद्या सुख पुंच, त्याएद्या तू प्रभु मिल, नानक उतरी चिंत। सिख अते वाहगुरु के कई रिश्ते। दुनिया के रिश्ते आम करके बदलते नहीं। साडा नौकर आम करके नौकर ही रहिंदा है। साडी नौकरी छड़ के किसे होर दी नौकरी कर सकता है, पर आम जीवन विचों नौकर ही रहिंदा है। साडी इस्त्री हमेशा साडी इस्त्री ही रहिंदी है, ते साडा पुत्र हमेशा साडा पुत्र ही रहिंदा है। पर सिख ते वाहगुरु दा रिश्ता ऐसा अजीब है जड़ा हमेशा बदलता रहिंदा है। हां, इसका जल्दी जल्दी बदलना जां हौली हौली बदलना यह सिख दी अपनी इच्छा ते निर्भर करदा है। वाहगुरु वल्लों सिख नूं खुल लै कि वह अपना रिश्ता अपनी मर्जी अनुसार वाहगुरु नाल जुड़ सके। पहलों पहल, सिख नूं वाहगुरु जी का कोई पता नहीं हुंदा। हां, अपने सतगुरु तो वाहगुरु जी दियां सिफतां सुन सुन के सिख दे दिल विच वाहगुरु दे मिलण दा चाह पैदा हुंदा है। जदों सतगुरु जी सिख नूं वाहगुरु दियां सिफतां कर करके दसदे ने, जिवें श्री राग विच महाराज गुरु अर्जन देव जी आखदे ने, प्रीत लगी तिस सच स्यों मरै ना आवै जाए, ना वे छोड़िया विछुड़ै, सब मैं रहा समाए। दीन दर्द दुख पंजना, सेवक कै सत पाए, अचर्ज रूप निरंजनों गुर मेलाया माए। भाई रे, मीत करो प्रभ सोए, माया मोह प्रीत त्रिग, सुखी ना दिसै कोए रहाओ। दाना दाता शीलवंत निर्मल रूप अपार, सखा सहाई अत वड्डा ऊंचा वड्डा अपार, बालक बिरद न जानिए निचल तिस दरबार। जो मंगीए सोई पाईए निधारा आधार। जिस पेखत किल विख हरै मन तन होवै शांत, एक मन एक त्याई है मन की लाहे परांत। गुण निधान नवतन सदा पूर्ण जंकी दात, सदा सदा आराधी है दिन विसरो नहीं रात। जिन का पूर्व लिखिया तिनका सखा गोविंद, तन मन धन अर्पी सबो सगल वारिय एह जिंद। देखै सुनै हदूर सद घट घट ब्रह्म रविंद, अकिरत कणानो पालदा प्रभ नानक सद बख्शिंद। तो फिर सिख दे दिल विच गुरु दे दस्से अनुसार एहो जिहियां सिफतां वाले वाहिगुरु नूं मिलण दी रीझ पैदा हुंदी है। जिवें जिवें सिख गुरु जी दे दस्से अनुसार गुरु दे उपदेश दी कमाई करदा है, ओवे ओवे उस दी वाहिगुरु जी नूं मिलण दी रीझ प्रबल ते तीखण हुंदी जांदी है। सिख दा प्रेम ते रीझ गुरु दे उपदेश दी कमाई अनुसार कई रूप वटाउंदी चली जांदी है। पहलों पहल, सिख अपने आप नूं वाहिगुरु दा सेवक समझण विच बड़ी खुशी प्रतीत करदा है। इस अवस्था विच ओ वाहिगुरु जी नूं जगत विच हर पासे रमिया जाण के जगत दी सेवा, समाज दी सेवा, बाल बच्चियां दी सेवा,
माता पिता दोस्तां जां सतसंगियां दी सेवा करदा है ते सारी सेवा वाहिगुरू दे निमित ते सब विच वाहिगुरू नूं हाजर नाजर जान के समझ के करदा है। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विचों इस अवस्था दे सिख नूं इस तरह दे शब्द बड़े चंगे लगदे ने। सो भगत हर भावदे जो गुरमुख पाए चलन, जां फिर आप छोड़ सेवा करन जीवत मुए रहन, जां फिर ऐसी सेवक सेवा करै जिसका जियो तिस आगै तरै, अथवा साहिब पावै सो प्रवान सो सेवक दरगह पावै माण, जां फिर नानक सेवक सोई आखियै जो सिर तरे उतार, अथवा सेवक कौ सेवा बन आई हुकम बूझ परम पद पाई। जदों गुरु का सिख सेवा करदा करदा सेवक दी अवस्था विच परपक हो जांदा है तां फिर गुरबाणी उस नूं इस तरह समझाउणा शुरू करदी है, जां फिर इस तरह आखो कि सिख नूं गुरबाणी विचों इस तरह दा उपदेश चंगा लगन लग पैंदा है कि वेख सारी उम्र वाहिगुरू दा सेवक ही नहीं बने रहना, हुण जरा वाहिगुरू दे नेड़े होके वेख, वह सिर्फ तेरा साहिब ही नहीं तेरा मित्र भी है तेरा दोस्त भी है। साहिब ते सेवक दे रिश्ते विच सेवक दे दिल विच साहिब दा डर हुंदा है, वह सब कम साहिब नूं खुश करन लई करदा है, पर यह रिश्ता कोई आदर्शक रिश्ता नहीं। मालक ते चाकर दे रिश्ते नालों मित्र जां दोस्त वाला रिश्ता चंगी रहे। हुण तू वाहिगुरू नूं अपना परम मित्र जां पक्का दोस्त समझिया कर, तू हुण वाहिगुरू तों डरिया ना कर, सगों उस नूं अपना सच्चा हमदर्द ते खैरखा समझिया कर। वह हुण तेरा सिर्फ साहिब ही नहीं सगों तेरी सेवा तों खुश होके उसने तैनूं अपना दोस्त बना लिया है। इस अवस्था दे गुरसिख नूं श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी विचों इस तरह के शब्द फिर बड़े चंगे लगने शुरू हुंदे ने। डर डर मरते जब जानिए दूर, डर चूका देखिया भरपूर, जां ए कनेही चाकरी जित पौ खसम ना जाए। गुरसिख नूं सिमरन कमाई अते गुरबाणी दी विचार एक दिन सेवक दे दर्जे तों उच्चियां चुक के वाहिगुरू दे मित्र दा दर्जा दिवा देंदी है। इस अवस्था विच गुरु का सिख यह वेखे हैरान हो जांदा है कि हुण वाहिगुरू जी उसकी सेवा कर रहे ने, उसके शुभ चिंतक ते परम मित्र ने, दिन रात उसकी राखी करते हैं, ते उसनू उसदे अपने अंदरों ही शुभ फुरने भेज के हर पासे उसकी रहनुमाई कर रहे हैं। इस अवस्था दे गुरु के सिख नूं वाहिगुरु नूं अपने नालों भी वधेरे अपना शुभ चिंतक ते हमदर्द वेख के बड़ी हैरानी हुंदी है। अपने मित्र वाहिगुरु नूं जदों गुरु का सिख समर्थ बेपरवाह ते सब घटनावां दा कारण करन वेखदा है तां उहदे विच अजीब तसल्ली शांति ते निरपैता पैदा हो जांदी है। वो अपने मित्र वल्लों अपनी इतनी सहायता हर वेले खबर रखने वाली भावना वेख के किसी वेले बड़ा शर्मिंदा होंदा है ते बड़ी निम्रता नाल आखदा है, हे सचे पातशाह तू मैनू सेवक तो चुक के अपना मित्र बना लिया, मैं ते इस पदवी दे योग नहीं सा, मैं तो अजे भी तेरा दास हाँ, तू मैनू निमाणे नूं अपनी मित्रताई दा मान बख्श के डाढ़ा शर्मिंदा कर रहा है, मैं तां तेरा सेवक होण दा भी योग नहीं, पर तू मैनू अपना मित्र समझदा है, ये तेरी की आश्चर्य लीला है। हुण गुरु के सिख नूं गुरबाणी विचों इस तरह के शब्द डाढ़े चंगे लगदे ने ते ओह डाढ़े उत्साह ते प्रेम नाल इस किस्म के शब्दों नूं पढ़ पढ़ के निहाल हुंदा है। मीत करे सोई हम मन्ना, मीत के कर्तव्य कुशल समाना,
एका टेक मेरा मन चीत, जिस किछ करना सो हमरा मीत। मीत हमारा वे प्रवाह, गुर कृपा ते मोहे असनाह। मीत हमारा अंतर जामी, समरथ पुरुष पार ब्रह्म स्वामी। हम दासे तुम ठाकुर मेरे, मान महत नानक प्रभ तेरे। मित्र दी अवस्था विच गुरसिख रहण लग जावे तां गुरबाणी गुरु के सिख नूं वाहिगुरु दा सिख नाल मित्र तों वी इक होर वड्डा रिश्ता दसण लग पैंदी। गुरबाणी आखदी है कि भावें मित्र दी पदवी बड़ी वड्डी है, पर इस नालों वी इक होर उच्ची पदवी है। तू असल विच वाहिगुरु नूं मित्र नालों वी वध प्यारा है। तू ते वाहिगुरु दा असली पुत्तर है। मित्र मित्र दा भावें किन्ना भी प्यार सत्कार होवे, पर मित्र मित्र दी जायदाद दा मालक नहीं हो सकदा। भाई तू ते वाहिगुरु दा असली पुत्तर है, उस दियां सब शक्तियां ते बरकतां दा मालक है, वारस है। नौकर ते मित्र भावें किन्ने भी चंगे क्यों ना होण, पर खून दा रिश्ता नहीं ना हो सकदे। सगों सदा वखरे रहणगे, पर पुत्र विच इको खून होण करके कोई फर्क नहीं हुंदा। पुत्र पिता दियां सब चीजां दा मालक हुंदा है। पुत्र पिता दी थां ते खलो सकदा है, ते पुत्र ओ कम करदा है जो पिता करदा होवे। गुरबाणी दियां ऐसियां दिलबरियां नूं सुन के सिख अंदर एक नवा चाह ते उत्साह पैदा हुंदा है। हुण ओ वाहिगुरु नूं अपना पिता माता अपना चश्मा समझदा है। वाहिगुरु तो पैदा होण करके गुरसिख नूं गुरबाणी दसदी है कि तेरे अंदर वो सारियां सिफतां मौजूद ने जो मेरे पिता वाहिगुरु विच ने। इहो जिहियां गल्लां गुरबाणी तो सुन सुन के गुरु का सिख अपने पिता दियां सब निशानियां सब सिफतां अपने आप विच महसूस करन लग पैंदा है। हुण उसकी आत्मिक अवस्था विच बड़ा फर्क आ जांदा है। वह अपनियां पहलियां सेवक ते मित्र वालियां दोवां अवस्थावां नूं लंघ के अपने आप नूं वाहिगुरु दा पुत्तर महसूस करदा है। हुण जगत नूं अपने पिता दी चीज समझदा है, ते पुत्तर होण करके जगत उत्ते जगत दियां शक्तियां ते बरकतां उत्ते अपना जमांदरू हक समझदा है। वह अपने आप नूं सारी रचना दा सरताज जां पातशाह महसूस करदा है। वह हुण अपने तो उत्ते केवल वाहिगुरु नूं ही वेखदा है, ते वाहिगुरु नूं जम्मिया जाया होण करके सारी जगत रचना विच अपने वर्गी उच्ची ते आश्चर्य चीज होर कोई नहीं वेखदा। वाहिगुरु दा पुत्तर होण करके वह आप अपने बारे विच इस जगत संबंधी बड़ियां जिम्मेवारियां महसूस करदा है। हुण वह जगत दे होर जीवां नूं अपने पिता दा पता दस दस के पिता दा जस ते सिफतां कर करके जगत दे अज्ञानी जीवां नूं उस सच्चे ते उच्चे रस्ते ते लियाउण दी कोशिश करदा है, जिस रस्ते उत्ते उस नूं इस वेले श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दी अकाली बाणी ने लियांदा है। वह अपने आप नूं परम सुखी ते परम शांत वेख के यह चाहुंदा है कि दुनिया दे दुखी डावां डोल ते भटकरे जीव भी उस दी तरह शांत ते सुखी हो जाण। उस दा जीवन वाहिगुरु दे अते अपने पिता पुत्र वाले रिश्ते दे महा आनंद नूं मानना चाहुंदा है, ते जगत दे परेशान जीवां नूं वाहिगुरु कोल लिया के सुखी बनाउणा चाहुंदा है। इस अवस्था दे सिख नूं गुरबाणी विचों इस तरह दे शब्द डाढे चंगे ते अपनी अंतरली अवस्था दे अनुकूल जापदे ने। जैसा ना ओ मरता ना हम डरिया, ना ओह बिनसै ना हम कड़िया, ना ओह निरतन ना हम भूखे, ना उस दुख ना हम कौ दुखे, अवर न को मारण वारा, जियो हमारा जियो देनहारा, ना उस बंधन ना हम बंधे, ना उस तंदा ना हम तांदे,
ना उस मैल ना हम कौ मैला, उस आनंद ता हम सद केला, ना उस सोच ना हम कौ सोचा, ना उस लेप ना हम कौ पोचा, ना उस भूख ना हम कौ तृष्णा, जा ओह निर्मल ता हम जचना। भावें सिख अते वाहगुरु का पिता पुत्र का रिश्ता बड़ा उच्चा रिश्ता है, पर गुरबाणी सिख नूं पिता पुत्र वाले रिश्ते तों वी उत्ते लै जांदी है। भावें पिता दीयां चीज़ां पुत्र वास्ते ही हुंदियां ने, पर पिता दे हुंदियां पिता दीयां चीज़ां दा पुत्र पूर्ण मालक नहीं हुंदा। इस तों इलावा पिता ते पुत्र भावें एक दूजे दे किन्ने नज़दीक क्यों ना आउण, फिर भी उन्हां दीयां वख-वख दो हस्तियां ते दो रिश्ते हुंदे ने। गुरु का सिख जदों नाम कमाई करदा है अपने मूल ते अपने आपे नूं गौ नाल वेखदा है, तां उस विच ते उस दे मूल विच जिहड़ी सूखम द्वैत हुंदी है ना, ओह वी दुखदाई प्रतीत होण लग पैंदी है। इस अवस्था दे गुरु के सिख अंदर अपने मूल विच चुभी ला के गवाच जाण दी, अपने मूल नाल अभेद होण दी अजीब तीखण इच्छा पैदा हो जाती है। गुरबाणी उस दी इस रीझ नूं दबाउण दी बजाय सगों होर वधाउंदी है, उस दी हौसला अफजाई करदी है, ते उस दी आत्मा दी परम आत्मा विच लीन होण दी ख्वाहिश दी शलाघा करदी है। सिमरन अभ्यासी किसे किसे वेले अपने मूल जां अपनी परम आत्मा विच चुभी ला के वेखदा है कि इस तरह करन नाल उस दी जीव पुणे वाली सारी सोच भाव जिनी भी मॉर्टल सेंस है वह खत्म हो जाती है, पर वह आप एक अजीब उची समझ विच डिवाइन कॉन्शियसनैस विच जाग उठता है। अभ्यासी इथे वेखदा है कि वाहगुरु नाला भेद होण विच उसका अपना आपा गवाचदा नहीं, सगों एक नवी जिंदगी अख्तियार कर लैंदा है। इस नवी जिंदगी दे सब दृष्टिकोणों तों देखिया उसनूं प्रतीत हुंदा है कि वह आप ते कदी भी कुछ नहीं सी, सगों उसका मूल ही अपनियां वख-वख हालतां विच विचर के एक अजीब चोजां खेडां खेड रहा सी। उसका इंद्रियां दे जीवन तो असंतुष्ट होना, उसका वाहगुरु की शरण विच आउणा, उसनूं वाहगुरु की दस पैणी, जां उसका वाहगुरु का पहलों सेवक ते मगरों मित्र बनना, उसका मित्र दे दर्जे तो उत्तर उच्चे होके वाहगुरु का पुत्र होना, यह सब वाहगुरु जी दीयां कई हालतां दे वख-वख नाम ने। असल विच दोवें पासे वाहगुरु आप ही यह सारी अदा कर रहा सी, यह सारे पार्ट खेड रहा सी। जिवें सतगुरु बाणी विच समझाउंदे ने, मैं ना ही प्रभ सब किछ तेरा, ईग है भाव इस पासे, ईग है निर्गुण, उग है भाव दूसरे पासे, उग है सरगुण, केल करत बिच स्वामी मेरा, नगर मैं आप भाव मेरे शरीर विच आप सी, बाहर फुन आपन प्रभ मेरे को सगल बसेरा, आपे ही राजन आपे ही राया, कह कह ठाकुर कह कह चेरा, काकाओ दुराओ कास्यों बड़ बंचा, किस नाल लुकाओ जा छुपाओ सी ते किस नाल वल छड़ सी, नहीं जै जै पिखों तै तै नेरा, साध मूरत गुर भेट्यो नानक, मिल सागर बूंद नहीं अनहेरा। भाव बूंद नूं सागर विच लीन हो जाण नाल हुण कुछ भी वखरा नहीं दिसदा। आत्म मार्ग दी इस आखरी ते सुभाग अवस्था विच सिख वाहिगुरु दा रूप हो जांदा है, ते वाहिगुरु दा रूप होके ब्रह्म दृष्टि नाल सब कर्म करदा है। ऐसे गुरु के सिख नूं गुरबाणी विच ब्रह्म ज्ञानी आख्या गया, ते ब्रह्म ज्ञानी दे लक्षण इस तरह दे लिखे ने, ब्रह्म ज्ञानी निर्मल ते निर्मला,
जैसे मैल न लागै जला। ब्रह्म ज्ञानी कै मन होए प्रगास, जैसे धर ऊपर आकाश। ब्रह्म ज्ञानी कै मित्र शत्र समान, जैसे राज रंग कौन लागै तुल पवान। जा फिर ब्रह्म ज्ञानी ऊंच ते ऊंचा, मन अपने है सब ते नीचा। ब्रह्म ज्ञानी से जन भय, नानक जिन प्रभ आप करे। ब्रह्म ज्ञानी ब्रह्म का बेता, ब्रह्म ज्ञानी एक संग हिता। ब्रह्म ज्ञानी कै होए अचिंत, ब्रह्म ज्ञानी का निर्मल मंत। ब्रह्म ज्ञानी जिस करे प्रभ आप, ब्रह्म ज्ञानी का बड़ प्रताप। ब्रह्म ज्ञानी का दर्श बड़ पागी पाइये, ब्रह्म ज्ञानी को बल बल जाइये। ब्रह्म ज्ञानी को खोजे है महेश्वर, नानक ब्रह्म ज्ञानी आप परमेश्वर। जानना अते पौना। जदों किसे नू अपने पिता पितामे दी वसीयत जां होर किसे लिखत द्वारा ए पता लगे कि उस दे घर दी फलानी नुक्कर विच बहुत वड्डा खजाना दबिया होया, तां उस नू कुदरती तौर ते बहुत अचंबे भरी खुशी होवेगी। पर जिस तों अगे ओह उस नू खजाने नू कढ़न संबंधी कोई यतन ना करे, जमीन खोदन दा समान इकट्ठा ना करे, जमीन नू खोदे ना, ते जिन्नी डूंघाई ते जाके खजाने ने दिसना उथों तक पूरी खुदाई ना करे, तां हरगिज ओह खजाने नू प्राप्त नहीं कर सकेगा। जे सारी जमीन नू खोद खोद के सिर्फ 5-6 इंच जमीन खोदन तों वी पिछे रह जाए, तां फिर एहो जिही सारी मेहनत जे हो जे कीती जां ना कीती दोवें बराबर ने। जदों तक तोर हेठली 6 इंच मिट्टी ना पुटे, खजाना उस दियां अखां तों ओले ही ओले रवेगा, ते उन्ना ही ओले रवेगा जिन्ना के खुदाई शुरू करन तो पहला सी। जद तक खजाने नू जमीन विचों कढ के अपनी मलकियत ना बना लवे, उस आदमी दा अपने आप नू अमीर कहना जा अमीर समझना कोई अर्थ नहीं रखता, सगों अपने आप नू हासो हीणा बनाउण वाली गल है। सच दे अभिलाषियां नू जिन्हां नू गुरुआं ने यह दस दिता होवे कि उन्हां दे अंदर दीन दुनिया दे खजाने दबे पए ने, खबर सुनण उत्ते जां इहनां जानण उत्ते आकड़ पैणा ते अपने आप नू ब्रह्म समझ लैणा ते ब्रह्म कहना, खजाने नू लभण तों पहलां अमीर बन बैठण वाली गलती है। निरियां किताबां पढ़िया जां महात्मावां दे बचन सुनिया रब कदे भी नहीं मिलदा। कबीर साचा सतगुरु क्या करे जो सिखा मैं चूक। रब नू मिलन वास्ते उस नू अपने अंदर लभना प्राप्त करना ते उस विच अपना आपा भुला के समा जाना, उसका रूप बन के उस दियां अखां विचों जगत रचना नू वेखना ते अखीर अटल पदवी जां परम पद नू प्राप्त कर लेना अत जरूरी है। इस तो पहला अपने आप नू पूर्ण समझना अपने आप नू धोखा देण वाली गल है। सत मार्ग ते चलण वालियां नू मन बहुत टपले लगाउंदा है ते भुलेखियां विच पाउंदा है। किसे वेले मन दे भुलेखे इहो जिहे कारगर हुंदे ने कि मुद्दतां तक अभ्यासी नू पता ही नहीं लगदा, उत्तों अपने आप नू आजाद समझदा है पर असल विच अपनियां बेड़ियां नू वधा लैंदा है। आत्मिक असूलां नू अपनी मर्जी मुताबक भन्न के अभ्यासी दे पेश करना मन दा खब्बे हत्थ दा काम है। वाहिगुरु इक है, सारियां विच रविया होया ते उस तों बगैर कुछ भी नहीं। जिवें भगत नामदेव जी आखदे ने, सब गोबिंद है सब गोबिंद है, गोबिंद बिन नहीं कोई। इस आत्मिक सच्चाई नू मन किसे वेले इस तरह भन तोड़ के पेश करदा है कि जे वाहिगुरु सब पासे ते सब विच है तां मेरे विच भी रब है, ते जे मैं ही रब हां मैं ही परमेश्वर हां ते फिर मैनू पाप पुन्न कादा मैं जो मर्जी करां।
ਇਹ ਕਹਿ ਕੇ ਮਨ ਅਭਿਆਸੀ ਨੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਨੀਚ ਤੇ ਮੰਦ ਵਾਸ਼ਨਾਵਾਂ ਨੂੰ ਬੇਖੌਫ ਪੂਰਿਆਂ ਕਰਨ ਲਈ ਪ੍ਰੇਰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਮਨ ਇਸੇ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਤਰੀਕੇ ਵਿੱਚ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜੇ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੋਰ ਕੁਝ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਜਾਂ ਸਿਮਰਨ ਕੌਣ ਕਿਸ ਦੀ ਕਰੇ? ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਦੀ ਲੋੜ ਕੀ ਹੈ? ਉਸ ਨੂੰ ਲੋੜ ਹੋਵੇਗੀ ਜਿਸ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਿਆ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਰੱਬ ਹੈ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭਜਨ ਬੰਦਗੀ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ। ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਅਨੇਕਾਂ ਗੁੰਝਲਾਂ ਅਭਿਆਸੀ ਵਾਸਤੇ ਉਸਦਾ ਮਨ ਹੀ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਈ ਸਾਰੇ ਸਾਧੂ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਕੇਵਲ ਜਾਣਨ ਨੂੰ ਹੀ ਪਾ ਲੈਣਾ, ਇਹ ਸਮਝ ਲੈਣ ਦੇ ਭੁਲੇਖੇ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਬਤੀਤ ਕਰਦੇ ਵੇਖੇ ਗਏ। ਹਰੇਕ ਸੱਚ ਦੇ ਖੋਜੀ ਨੂੰ ਮਨ ਦੇ ਫਰੇਬਾਂ ਤੋਂ ਖਬਰਦਾਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿੱਚ ਲਿਖੇ ਮਹਾਂਵਾਕਾਂ ਤੇ ਖਾਸ ਭਰੋਸਾ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਮੈਂ ਮਨ ਦੇ ਫਰੇਬਾਂ ਵਿੱਚ ਫਸ ਤਾਂ ਜਾਂਦਾ ਸਾਂ, ਪਰ ਕੁਝ ਚਿਰ ਟੱਕਰਾਂ ਮਾਰ ਕੇ ਬੜੀ ਜਲਦੀ ਬਚ ਜਾਂਦਾ ਸਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਦੀ ਬਾਣੀ ਉੱਤੇ ਮੇਰਾ ਅਟਲ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਸੀ। ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦਾ ਪਾਠ, ਇਸ ਗੱਲ ਤੇ ਵੀ ਮਨ ਬੜੇ ਅਜੀਬ ਤੇ ਆਪਣੇ ਮਤਲਬ ਦੇ ਮੁਆਫਕ ਇਤਰਾਜ਼ ਕਰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ ਤੇ ਆਪਣੇ ਖਿਆਲਾਂ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਬਚਨਾਂ ਹੇਠ ਰੱਖਣ ਦੀ ਜੁਗਤੀ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮਨ ਦੀਆਂ ਕਈ ਚਲਾਕੀਆਂ ਤੋਂ ਬੜੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਬਚਾਈ ਰੱਖਿਆ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਭਰੋਸੇ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮਨ ਉੱਤੇ ਕੁਦਰਤੀ ਕਾਬੂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਜੋ ਅਭਿਆਸੀ ਵਾਸਤੇ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਬਿਲਕੁਲ ਸੋਲਾਂ ਨੇ ਸੱਚ ਗੱਲ। ਜੇ ਜਦੋਂ ਅਭਿਆਸੀ ਉੱਪਰਲੀਆਂ ਮੰਜ਼ਲਾਂ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਮਨ ਦੇ ਫਰੇਬਾਂ ਤੋਂ ਬਚਣ ਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰਾ ਵੱਲ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਗੁਰੂ ਦੇ ਆਸ਼ੇ ਅਨੁਸਾਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਮਤਲਬ ਕੱਢਣ ਵਿੱਚ ਤਾਕ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਤਮਿਕ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਠੀਕ ਤੌਰ ਤੇ ਸਮਝਣਾ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਸਮਝ ਵਿੱਚ ਆਤਮਿਕ ਸੱਚਾਈ ਬੈਠ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਸਨੂੰ ਦਿਨ ਰਾਤ ਕਮਾਉਣਾ ਵੀ ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਕਮਾਈ ਪੱਕੀ ਤੇ ਪੂਰਨ ਹੋ ਜਾਏ ਫਿਰ ਉਸਦੇ ਨਤੀਜੇ ਸਾਰੇ ਪਾਸੇ ਖੁਦ ਬਖੁਦ ਜ਼ਾਹਰ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੋਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ। ਇਹ ਤਾਂ ਨਾ ਬੜੇ ਸਬਰ ਤੇ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ ਦੀ ਖੇਡ ਹੈ। ਸੱਚ ਨੂੰ ਜਾਣਨ ਵਿੱਚ ਤੇ ਸੱਚ ਬਣਨ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਧਾਰਮਿਕ ਕਿਤਾਬਾਂ ਪੜ੍ਹਨੀਆਂ, ਮਹਾਤਮਾਵਾਂ ਦੇ ਬਚਨ ਸੁਣਨੇ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੰਬੰਧੀ ਕੁਝ ਤਸੱਵਰ ਸਾਡੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਜ਼ਰੂਰ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ, ਜਾਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸੰਬੰਧੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਸੰਬੰਧੀ ਚਾਹ ਪੈਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੀ ਹੈ। ਪਰ ਇਹ ਚਾਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਮਿਲਾਪ ਨਹੀਂ, ਜਾਂ ਇਹ ਇਮੈਜੀਨੇਸ਼ਨ ਕਿ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੈ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਅੰਗ ਸੰਗ ਪ੍ਰਤੀਤ ਕਰਨਾ ਨਹੀਂ। ਕਈ ਵਿਦਵਾਨ, ਕਈ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਸਹਿਮਤ ਨਹੀਂ ਹੋਣਗੇ, ਪਰ ਮੇਰਾ ਆਪਣਾ ਜ਼ਾਤੀ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਕਿ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਦੇ ਦਿਮਾਗੀ ਤਸੱਵਰ ਭਾਵ ਇੰਟੈਲੈਕਚੁਅਲ ਇਮੈਜੀਨੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਸੱਚ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਭਾਵ ਐਕਚੁਅਲ ਯੂਨਿਟੀ ਵਿਦ ਗਾਡ, ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਗੱਲਾਂ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮੀਨ ਅਸਮਾਨ ਦਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਬਸ ਇਹ ਓਨਾ ਹੀ ਫਰਕ ਹੈ ਜਿੰਨਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਸੰਬੰਧੀ ਖਿਆਲੀ ਇਮੈਜੀਨੇਸ਼ਨ ਕਰ ਲੈਣੀ ਜਾਂ ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਉੱਥੇ ਜਾ ਕੇ ਸੈਰ ਕਰਨ ਵਿੱਚ। ਕਈ ਸਾਧੂਆਂ ਤੇ ਹੋਰ ਆਦਮੀਆਂ ਨੂੰ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀ ਆਪ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਆਖਦਿਆਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬ੍ਰਹਮ ਰੂਪ ਸਮਝਦੇ ਵੇਖਿਆ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਅਸਲ ਬ੍ਰਹਮ ਗਿਆਨੀਆਂ ਦੇ ਲੱਛਣ ਮੌਜੂਦ ਨਹੀਂ ਸਨ। ਜਾਣਨ ਵਿੱਚ ਤੇ ਪਾਉਣ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਅਭਿਆਸੀ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਸ ਨੁਕਤੇ ਦਾ ਬੜਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਹਰੇਕ ਆਤਮਿਕ ਸੱਚਾਈ ਪਹਿਲਾਂ ਪਹਿਲ ਦਿਮਾਗ ਵਿੱਚ, ਅੰਤਸ਼ਕਰਨ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਪ੍ਰਗਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਅਕਲ ਵਿੱਚ ਬੈਠਦੀ ਹੈ। ਮਨ ਧੋਖਾ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਬਸ ਪੂਰੇ ਹੋ ਹੀ ਗਏ, ਪਰ ਇਸ ਧੋਖੇ ਤੋਂ ਬੜੀ ਹੁਸ਼ਿਆਰੀ ਨਾਲ ਬਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਭਿਆਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਉਸ ਸੱਚਾਈ ਨੂੰ ਅਭਿਆਸੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਉੱਤੇ ਘਟਾਉਂਦਾ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਮਲ ਵਿੱਚ ਲਿਆਉਂਦਾ,
तद ही वो उस सच्चाई का रूप बन सकता है, पहलों नहीं। पहली अवस्था विच अभ्यासी ते सच्चाई एक हुंदे ने। जद अभ्यासी दी रग रग नस नस ते खून दे हर कतरे विच सच्चाई निवास कर जांदी है तां ओह सच ही सुभावक ही सच्चे वाहिगुरु दा रूप हो जांदा है। फिर इह सच्चाई तत्तियां तवियां ते बिठा के जां चरखड़ियां ते चढ़ा के भी अभ्यासी नालों निखेड़ी नहीं जा सकती। उस अवस्था नूं आखदे ने ब्रह्म ज्ञानी आप परमेश्वर।